गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स सकाल गुरुत्वपूर्ण खबर में पुणी थे आपण स्वागत करछि मुजित फ्रेंड्स प्रत्येक दिन भली बहुत गुड़े बचा बचा खबर सहित जहाँकि योजना निजुक्ति नुआ नुआ बड़ बड़ घोषणा सहित राजनीति भली गुरुत्वपूर्ण एक खबर भिडियो रही है महामारी केते आक्रांत केउ जिलू केते सुस्थ होती संपूर्ण खबर आम यह भिडियो मध्यम रही तेणु आपण मैंने 2 मिनिट अधिक समय दे यह वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु एवं आज दिन खबर जानापी आपन को कौन वीडियो किंबा न्यूज पेपर देखा पड़ोनी से चलतु डेरी नक भिडियो पर नजर पकईवा नजर पकड़ा पूर्व जदि आम चैनल नुआ हो भिडियो देखुं तो तले दिखाई नाली रंगर सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर पाखर घंटी चिन्ह को देवे ऑल नोटिफिकेशन दबाई दिंतु कारण प्रतिदिन एमती लेटेस्ट अपडेट हेल्पफुल वीडियो सर्वप्रथम पाइबापी आम सह जोड़ हो रही था जहाद्वारा आम जब नुआ भिडियो आणव आपण पाखे पहुँच सर्वप्रथम नंबर 1 खूब शीघ्र आसव युक्त 2 परीक्षा ढांचार सूचना ओडिशा माध्यमिक शिक्षा परिषद बोर्ड 10म परीक्षा आसवाकू प्रश्न ढांचा बाबद सूचना देवा भली उच्च माध्यमिक शिक्षा परिषद मध्य युक्त 2 परीक्षा आसवाकू प्रश्न ढांचा बाबद शीघ्र घोषणा करिबो। तेबे आसंता सप्ताह परिषदर एकाडेमिक काउंसिल बैठक हेबो एवं यह बैठक में युक्त 2 30% सिलेबस को बात दे किभली प्रश्न प्रस्तुत हेबो सेने ब्लूप्रिंट प्रस्तुत हेबो एवं महामारी जो राज्य सरकार 30% सिलेबस काटी देइछन्ती एवं मे 15 रु जून 11 मध्य परीक्षा करने को निर्देश देइछन्ती। नंबर 2 नुआ रूप नेब दिल्ली रेल स्टेशन प्रत्येक दिन 4.5 लाख यात्री समागम होइतिबा भारत द्वितीय सर्वाधिक भीड़ स्टेशन भाव परिचित नुआ दिल्ली रेल स्टेशन तेबे यह खूब शीघ्र नवीकरण कर नूतन रूप दिया तेबे रेल लाइन डेवलपमेंट अथॉरिटी एवं इंडिया रेलवे स्टेशन डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन पक्ष एने प्रस्तुति आरंभ होइछि। तेबे एठारे प्रत्यह 400 ट्रेन यातायात करुवा बेले यही संख्या क्रमशः बढ़ुवर स्टेशन नवीकरण अपरिहार्य होइतिबारु दुई संस्था पक्ष कहुछि एथिपे $680 नियुक्त व्यय अटकल कराଯାଇଛି। तेबे यार निर्माण 4 वर्ष मध्य शेष कराजिबाको लक्ष्य धार्य मध्य कराଯାଇଛି। नंबर 3 बदली गला ड्राइविंग लाइसेंस संपर्कित यही बड़ नियम सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय आईडीपी अर्थात इंटरनेशनल ड्राइविंग परमिट एक गुरुत्वपूर्ण परिवर्तन करिसेंती। तेबे जो व्यक्ति विदेश में चाकरी शिक्षा ग्रहण किंबा टैक्सी चलाती ताकू आईडीपी भी दरकार थाए एवं विदेश में कौन जान चलवाई आईडीपी रहिबा खूब गुरुत्वपूर्ण। तेबे यह दृष्टि रखी सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय आईडीपी पाई भिसार बाध्यतामूलक एवं शेष कर देइछन्ती एवं यार अर्थ एवं आवेदन निजर पासपोर्ट को भिसा आवेदन करी इंटरनेशनल ड्राइविंग परमिट पाई पारिबे। तेबे एपर्यंत आईडीपी पाई आवेदन फॉर्म ड्राइविंग लाइसेंस फोटोकॉपी पासपोर्ट साइज फोटो एवं आधार कार्ड एवं भिसार फोटोकॉपी देवाकू पड़ी थाए। नंबर 4 आज यही दिन पर्यंत पर्यटकों बंद रहिबो भितरकनिका आज 23 तारिख जाए पर्यटकों बंद रहिबो केन्द्रापड़ा जिलार भितरकनिका जातीय अभयारण्य। तेबे कुमीर गणना यही अभयारण्य को 23 जाए पर्यटकों बंद रखा एवं पूर्वर महामारी मध्य राज्यर बहु पर्यटन स्थली दीर्घ दिन बंद रही एवं भितरकनिका जातीय उद्यान एवं बाहर प्रवाहित नदी नालगुड़िक बाउला कुम्भीर मानक गणना करा एवं बाउला कुम्भीर गणना 22टी टीम गठन करा। नंबर 5 साधारणतंत्र दिवस अवसर में कमिशनरेट पुलिस पक्षर गाइडलाइन जारी महामारी कटकणा सह साधारणतंत्र दिवस पालन हो कमिशनरेट पुलिस पक्षर गाइडलाइन जारी होइछि। तेबे कमिशनर सुधांशु षडंगी कहते महामारी कटकणा संपर्क में गृह विभाग द्वारा एक चिठी माध्यम समस्त जिलापाल एवं एसपी को अवगत कराई। तेबे प्रतिवर्ष एनसीसी तथा स्कूल छात्र छात्री पेरेड भाग नेउथिबा बेले चलित वर्ष से वंचित हेबे एवं एतिज सांस्कृतिक कार्यक्रम को मध्य बंद कराई एवं साधारणतंत्र दिवस सकाल 8:30 मुख्य अतिथि पताका उत्तोलन करने पर जातीय संगीत गान करा एवं सीमित संख्यक अतिथि गहणारे मासो शारीरिक दूरत्व रक्षा करने को कहुई। नंबर 6 आसिला विमान यात्री बहुत बड़ खुशी खबर विमान कंपनी इंडिगो संस्थार विमान यात्रा ऑफर देउछि जहाँफल आपण मात्र 877 टंकार टिकेट किणी विमान यात्रा करें। तेबे यह ऑफर मात्र 5 दिन जहाँ 13 जनवरी आरंभ हो 17 तारिख में सर एने कंपनी ट्वीट कर सूचना देछि। तेबे आपण को यार लाभ 1 एप्रिल 2021 ठारू 30 सेप्टेम्बर 2021 मध्य नेबाकू पड़िबो अर्थात यही समय भितर देशर कौन स्थान में आपण को यात्रा करने को पड़िबो। नंबर 7 ठंडा पवन प्रभाव जो 2टी जिला को येलो वार्निंग जारी कला पाणीपाग विभाग आगामी 24 घंटा मध्य राज्य में पाग मुख्यतः शुखिला रहिबो किंतु
आगामी 24 घंटा मध्य सुंदरगढ़ और झारसुगुड़ा यह दुईटी जिले में ठंडा पवन प्रभाव होबार संभावना रही। एथिपे आंचलिक विज्ञान केन्द्र पक्ष दुई जिला को येलो वार्निंग जारी कराई एवं यही समय यथासंभव घरे रुहतु एवं ठंडा पवन में बाहर बुलाबुली करतु नहीं। सेहीपरि ठंडा पवन बहवा हेतु पशुपक्षी मैंने यह द्वारा प्रभावित हो पारती। तेणु यह समय बाहर न छाड़ी एपरी स्थान में रखु जमीक पशु मान शरीर ठंडा पवन बाजब ना। तेज यह सब दिग प्रति भुवनेश्वर आंचलिक विज्ञान केन्द्र पक्ष सतर्कता अवलंबन कर। नंबर 8 आसिला पुणी कृषकों बहुत भयंकर खबर। केन्द्रर कृषि आईन को विरोध कर दिल्ली सीमार आंदोलन में बसी कृषकों सह शुक्रवार दिन केन्द्र सरकार नवम थर पर आलोचना करते एथर भी यार कौन समाधान बाहरी न पारि जमापड़ी। तेज कृषक नेता कृषि आईन को फेरई नेबा दाबी करुवा बेले सरकार एथिरे राजी नहांती एवं यह कृषक नेता दाबी रही लिखित प्रतिश्रुति एथिरे मध्य सरकार राजी नथिबा कहुଯାଇଛି। तेबे प्रतिथर परि एथर मध्य बैठक फलशून्य रहिला बोली कृषक नेता कहते एवं कहुछि कि गोटे पटे सरकार जिद्रे अटल रहितिबा बेले कृषक नेता भी सेमक जिद्रे अटल रहिଛନ୍ତି एवं यार परवर्ती बैठक आसंता 19 तारिख रे हेबो। नंबर 9 100 रु अधिक ऋण प्रदानकारी ऐप को हटेला गूगल। ऑनलाइन लोकों को प्रथम ऋण एवं पर सेमानकु हैरान करुवा 100 रु अधिक ऐप को आज गूगल प्ले स्टोर हटाई देछि। तेबे आप जरिए ऋण प्रदान कर लोकों ठकुवा संस्थागुड़िक विरोध में एकाधिक लोक पुलिस अभियोग करते। तेबे तदंतकारी संस्था एगुड़िक जांच करथिला। यापर तदंतकारी संस्था लोकों ठीक थिबा आप गुड़िक तुरंत हटेबाकू गूगल प्ले स्टोर को चिठी लिखिथिले। एबे गूगल एगुड़ी को प्ले स्टोर हटाई देछि एवं गूगल प्ले स्टोर केतेक संख्यक आप सेगुड़िक नारे कौन एवं कौन विषय विस्तृत तथ्य दिया नहीं। किंतु फिटनेस विशेषज्ञ श्रीकांत इल कहते जे विगत 10 दिन मध्य गूगल प्राय 118 ऋण प्रदानकारी ऐप को प्ले स्टोर हटाई देछि बोली से कहते। नंबर 10 138 लाख कोटी टंकार रिलीफ पैकेज घोषणा कले राष्ट्रपति। अमेरिकार उपनिर्वाचन राष्ट्रपति जो बाइडेन आसंता जनवरी 20 शपथ ग्रहण करेंगे। किंतु यह पूर्व से निर्वाचन समय देइतिबा तांकर गुरुत्वपूर्ण प्रतिश्रुति पूरण करने को घोषणा करते। तेज महामारी कारण अमेरिका अर्थनीति को पुणी थे ट्राक को फेर आने से 1.9 ट्रिलियन डॉलर अर्थात 138 लाख कोटी टंका रिलीफ पैकेज घोषणा करते। तेबे यही पैकेज अमेरिकार 2 संसद में पास होगा पर लागू कराइब। जदि यही पैकेज पारित हो जाए तेबे प्रत्येक अमेरिका को $1,400 पाखापाखि 30,000 टंका लेखाएं मिलिबो एवं यह छड़ा बाइडेन पैकेज रे छोट व्यवसाय को रिहाती प्रदान कराइब एवं यही प्लान को अमेरिकार रेस्क्यू प्लान बोली कहुଯାଇଛି। नंबर 11 यही देश में महामारी भाइरस नुआ रूप लागू है लॉकडाउन। विश्व में महामारी भाइरस आतंक थमी नथिबा बेले पुणी एक विपद सृष्टि करिछि चाइना। तेबे एथिपई चाइना लक्ष लक्ष लोकों को लॉकडाउन में रखिछि एवं चाइनार उत्तर और उत्तर पूर्व अंचल हेबेई प्रदेश में महामारी नुआ रूप मिली। तेबे गत वर्ष मेरे यही नुआ महामारी भाइरस संक्रमण जनकर मृत्यु मेल्यारे होइतिला। तेबे वर्तमान हेबेई राजधानी सिजियाजु हांगरे महामारी भाइरस संक्रमण व्यापी लगी। तेबे हेबेई महामारी भाइरस नुआ मामला जनवरी 3 तारिख में देखा देतिला। तेबे स्वास्थ्य विशेषज्ञ मतरे यह गत वर्ष नवेम्बर व्यापीबा आरंभ करिछि। तेबे यही मामला निर्दिष्ट भावे जेउठारु व्यापीबा आरंभ करिछि ता जଣା पड़ी नाही। तेबे विदेश यह व्यापीथिबा बेजिंग कहिछि। नंबर 12 बदली पारे व्हाट्सएप नुआ पॉलिसी। निकट व्हाट्सएप द्वारा जारी नुआ यूजर्स कंडीशन को नहीं एवं चिंतार व्हाट्सएप व्यवहारकारी। तेबे विशेषकर चैट प्राइवेसी को नहीं बड़ बंद देखा देछि। तेबे व्हाट्सएप द्वारा ग्राहकों गोपनीयता नीति रे सांप्रतिक परिवर्तन गुड़िक उपरे केंद्र सरकार समीक्षा करिसंती एवं सूचना अनुसार ग्राहकों चिंताधारा को दृष्टि रखी सरकार परिवर्तन किभली हेबा आवश्यकता आकलन करने को निष्पत्ति नहीं। एवं अन्यपटे व्हाट्सएप आप ग्राहक तथ्य को फेसबुक उत्पाद एवं सेवा सहित जोड़ी विवादित घोषणा को नहीं सारा विश्व में गोपनीयता उल्लंघन को नहीं वितर्क चली सूचना मिली। नंबर 13 आज मोबाइल को नहीं आसिला नुआ नियम। लैंडलाइन मोबाइल को कॉल करने नहीं नियम में किछिटा परिवर्तन अणाଯାଇଛି। तेबे नुआ नियम अनुसार कॉल करने पूर्व एणिकी 0 बटन दबाइबा को बाध्यतामूलक कराइछि। किंतु लैंडलाइन को लैंडलाइन मोबाइल लैंडलाइन अथवा मोबाइल मोबाइल को कॉल करने नियम आदि में सेपरी कौन परिवर्तन अणाଯାए नहीं। तेबे टेलीकॉम कंपनी माने निज उपभोक्ता मानक मेसेज पठाइबा नुआ नियम बाबद पुणी यथेष्ट मन पकई देइछंती।
तेबे बीएसएनएल चेयरमैन एवं निर्देशक पीके पुरबार कहते कि एने उपभोक्ता संपर्क कर बारंबार सूचना दी तेबे देशर नामी दामी टेलीकॉम कंपनी एयरटेल रिलायंस जियो मेसेज माध्यम निज ग्राहक मानक बारंबार सूचना दे आसुचंती। नंबर 14 सरकारी कर्मचारी हेब धन वर्षा सप्तम वेतन कमिशन अनुसार एवं 50 लाख केंद्र कर्मचारी एवं 61 लाख पेंशन भोगी चेहरे एवं हस फुटा जाऊँगी। तेबे केंद्र सरकार निज कर्मचारी महंगा भत्ता डी एवं डीएफ 28% महंगा दर उपर दे पारती। तेबे यही भत्ता खूब शीघ्र समय पर्यंत अटकी एवं महामारी संक्रमण कारण कर्मचारी मानकर बढ़ी भत्ता उपरे सरकार रोक लगे देथिले। तेबे मिलितिबा खबर मुताबक केंद्र सरकार कर्मचारी एवं कर्मचारी संगठन अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण सामने वर्तमान सरकारी ट्राजेरी हिसाब रखिंट एवं अर्थमंत्री को अनुरोध कर समस्त सरकारी कर्मचारी एवं पेंशन भोगी को महंगा दर 28% हिसाब से महंगा भत्ता दिजाऊ से कहते। नंबर 15 कटकरी पुणी नकली जोरदा कारखाना ठाब नकली घी सस मसला परी कटकरी पुणी नकली कारखाना ठाब होइछि। तेबे आज ठाब होइछि नकली जोरदा कारखाना एक जोरदा कंपनी उपरे चढ़ऊ बेले यह सामना को आसी एवं कटक सदर थाना सासोल गाँव में नकली जोरदा कंपनी चलीथिला। तेबे चढ़ऊ समय कंपनी बहुत परिमाण नकली जोरदा एवं अन्य सामग्री जबत कर जमापड़ी। एने अधिक खोलादार चलता बेले बारंबार एभली नकली कारखाना ठाब हेबा पुलिस पाई एक बड़ चैलेंज सृष्टि करिछि। नंबर 16 राम मंदिर निर्माण पर 5,01,00,000 टंका दान कले राष्ट्रपति। अयोध्या विशाल राम मंदिर निर्माण पर शुक्रवार दिन प्रथम चेक दे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद निधि आत्मसमर्पण अभियान आरंभ करते। तेबे से मंदिर निर्माण पर 5,01,00,000 टंका दान करते। तेबे दान मांगवा श्रीराम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट एवं विश्व हिंदू परिषद एवं स्वयंसेवक संगठन एक प्रतिनिधि दल तांकु निकट में पहुंची। तेबे यह पूर्व केंद्र सरकार कोटे टंका उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ 11 लाख टंका उद्धव ठाकरे शिवसेना 1 कोटी टंका और मेरिडी बाबू 11 कोटी टंका दान करछंती। नंबर 17 आसिला पुणी परी हत्या को नहीं आयक बड़ खबर नयागढ़ जदुपुर नाबालिका परी हत्या मामलें एवं राज्य राजनीतिर पड़ुची उठुची। तेबे प्रथमरू राज्य सरकार निज मंत्री मानक बंचाइबाकू जाई एही मामलें निष्क्रियता अवलंबन करथिले परे विधानसभा सम्मुख में परी माता आत्माहुति उद्यम पर परी प्रसंग ने सबुठु हईचई बढ़ीला एवं विरोधी कड़ा समालोचना पर राज्य सरकार तरबरिया भाव में उपाय शून्य हो यही मामलें एसआईटी तदंत निर्देश देते एवं यही मामलें एसआईटी एंट्री पर ही आहरी विवाद घेर को टाणी हो जाइछंती राज्य सरकार। नंबर 18 चलित वर्ष साधारणतंत्र दिवस में कौन विदेश राष्ट्र मुख्य अतिथि निषेध। महामारी जो चलित वर्ष साधारणतंत्र दिवस में कौन विदेशी राष्ट्र मुख्य अतिथि हेबे नहीं बोली केंद्र सरकार स्पष्ट करछंती। तेबे गतकाली वैदेशिक मंत्रालय मुखपात्र अनुराग श्रीवास्तव यह सूचना दी कहते। तेबे सूचना योग्य जे चलित वर्ष साधारणतंत्र दिवस में ब्रिटेन प्रधानमंत्री जोरिस जॉनसन मुख्य अतिथि भाव जोग देवा कार्यक्रम थिला। तेबे ब्रिटेन में महामारी संक्रमण गंभीर स्थिति को देखि भारत गस्त को रद्द करथिले। तेबे एने जॉनसन प्रधानमंत्री सह कथा होई आसी पारु नथिबारु दुख प्रकाश करथिले। नंबर 19 आसिला एबेबे राशन कार्ड धारी बहुत बड़ खबर एबेबे आसिला राशन कार्ड धारी बहुत बड़ खबर जहाँकि आपण मानक एक बेस गुरुत्वपूर्ण। तेबे आपण मैंने समस्ते जानवाक पाइबे किछि दिन पूर्व पुणी सरकार पुणी मागणा राशन सामग्री पुणी देवे बोली जहाँकि एबेबे से सरकार पक्षर से विषय को नहीं एबेबे सेमिति किछि अपडेट आसिना किंबा घोषणा मध्य करिना जहाँकि सरकार एबे से मागणा चाउल देवाटा बोधहुए बंद कर देइछंती जहाँकि आपण मानक पई गोटे बहुत बड़ दुख खबर कथा। आज जदि पुणी थे सरकार एमती ही राशन कार्ड को नहीं पुणी जदि घोषणा करेंगे आमे आपन को आ गोटे वीडियो माध्यम आम चैनल माध्यम आमर ही न्यूज माध्यम आपन को सर्वप्रथम जनईदेबू ताको देखि आप कन्फर्म होइजिबे। नंबर 20 आसिला एबेबे पीएम किसान योजना को नहीं बहुत बड़ खबर एबेबे आसिला पीएम किसान योजना को नहीं बहुत बड़ खबर जहाँकि आपण मानक एक गोटे बेस हेल्प पड़ेगा। तेबे आमर नेक्स्ट वीडियो को अनेक भाई मैंने कमेंट करते कि भाई आमको ए पर्यंत से सप्तम किस्ती हिसाब से टंका मिलनी आम कौन करें से आमको कमेंट करते। तेबे जो मैंने एबे सप्तम किस्ती हिसाब से टंका पाई ना तेबे आपण मैंने आपण डॉक्यूमेंट को करप्शन कहतु कहीं एथिरे जदि आपनकर भूल देबा आपनको एथिरे टंका एही सप्तम किस्ती हिसाब से टंका मिली पारिबो नाही तेणुक आपण मैंने आपनको डॉक्यूमेंट को करप्शन शीघ्र करनियंतो एवं आउ मते जदि जो हिताधिकारी मानकर जदि एबे फाइनान्स किंबा
आपन डॉक्यूमेंट जदि चेक कले जदि एफटो जनरेट कन्फर्मेशन पेंडिंग जदि शो कर आपण मैंने चिंता करंतु नहीं कहीं ये आपको 10 ରୁ 15 दिन मध्य समस्त को यह सप्ताह किस्ती हिसाब से 2000 टंका लेखाएं मिलवाक जाऊँगी जहाँकि आपण मान बहुत बड़ा खुशी खबर। एवं आउ जदि आपंकर एवं स्टेट लेवल पेंडिंग शो कर आउ कौन शो कर निकटस्थ ब्लॉक बीएनओ ऑफिसर को साक्षात करने को पड़ो तेज आपंकर समाधान बाट फिट।